क्या नाम है आपका? बाबूलाल ग्राम सभा बहुरा। बहुआना ग्राम निवासी हैं। ये हाँ, आपका घर कैसे गिरा है? बरसात से। बरसात से? बस इतना ही घर है कि और है आपके पास रहने का साधन कोई? साहब यह बा साधन लड़का लोगन देवे न करिए हम। अच्छा, तो इसी में रहते थे आप? यही में हम रहिला दुनू प्राणी। घर गिरा तो आप उस घर के अंदर थे कि बाहर थे? नाई बाहर साहब निकल गए, आधा घर हम कोई की निकल जाए। अच्छा, क्या चाउर पिसाल बच गए, क्या? आधा तिहा निकल, आधा वही में। अच्छा, माने खाने पीने की सामग्री सब उसी में दब गई? हाँ बाकी किसी का नुकसान नहीं हुआ? माने आप दो ही लोग रहते हैं, आप और आपकी बीवी? हाँ दो लोग रहते थे इस घर में? हाँ। अब कहाँ रहेंगे? अब कहाँ रहब, अब लड़का देवे न करिए कहीं। अब कोई का घर मांगब तो रहब। अच्छा, माने रहने का कोई ठिकाना नहीं है अब आपके नहीं। पास?